Namaste and Jashi Prabhji. Uh, today's topic is for this uh, uh, recitation, Yog Marg Ke Vigan Nivaro, where we are uh, praying to Prabji and Guruji that please uh, help us uh, so that these obstacles don't become so paramount on this journey for us. And these uh, uh, Obstacles, as you know, they are like a disease, physical disease, or physical laziness, and there are some obstacles mental, and some obstacles are intellectual also. So let's start. Mm -hmm. Mangal Bhavana Mangal Hari Shri कारी जय श्री प्रभु जी की इस नंबर 15 <coughs> योग मारक के विघ्न निवार संशय ले मन बसे श्रद्धा में मन चूर तब चरणों की भक्ति हो मुक्ति नहीं तब दूर श्री प्रभु रामलाल जी की जय शरणम श्री सदगुरुदेव जी की जय शरणम यह विनय स्वीकार हो अटल बने विश्वास श्रद्धा जब मन में बसे मुक्त हो ये तब दास श्री प्रभु राम लाल जी की जय शरणम् श्री सद्गुरुदेव जी की जय योग मार्ग के विघ्न निवारो दया दास पे प्रभु एक एकविनय प्रभु और महान सदा पसु में बन जान प्रमाद नाम से वह विख्यात विघ्न कार्य वह है साक्षात चित पर उसका जब प्रभाव जन काल बने स्वभाव करना चाहे न कुछ भी काम भूले ईश्वर का भी नाम आज का छोड़े कल पे काम, कल फिर ले नहीं उसका नाम. चालम टोल करे सब काल समय कलेशन करे संभाल. इसी दोष से मुझे बचावो प्रमादि प्रभु न मुझे बनावो व्यर्थ जाए परमाद से काल प्रमादि सदार बेहाल योग साधन न कर सकू बन प्रमादि विघन निवारो यह प्रभु मम जीवन तव हाथ श्री प्रभु राम लाल जी की जय शरणम् श्री सद्गुरु जय शरणम् प्रभु साथी प्रमादका आलस उसका नाम उससे भी रक्षा करो बिगड़े नाम काम श्री प्रभु राम लाल जी की जय शरणम श्री जी की जय शरणम शरणम् आलस से रह दूर योग मैं ध्यान से श्रद्धा से भरपूर श्री प्रभु राम लाल जी की जय शरणम् श्री जी की जय आलस करता नाश है बना बनाया काम राखो मुझको दूर ही इसी दोष से राम श्री प्रभु राम लाल जी की जय शरणम श्री सद्गुरु जय शरणम आलसि बन कर है भगवान। इस जीवन की हो हान। योगारथ यह देह है पाई आलस ने है व्याधि लाई ब्रह्म मुहूर्त नहीं उठ पाया और न तुझको मन में ध्याया मुझे नींद ने सदा दबाया अथवा पड़ा पड़ा सुस्ताया। यतन किया पर कार नाया तव कृपा बिन को छुट पाया कृपा करिए दीना दोष दोषय छोड़े मेरा साथ यदि आलस को ना जन त्यागे सफलता किमी हाथ मिलागे आलस से हो काल का नाश आलस जन को करत हतार आलस से जन होत खवार बाधा योग में दे वार आलस बाधक योग में विनय विनय में नाथ त्यागु आलस योग हित छुटे ना तव साथ श्री प्रभु राम लाल जी की जय शरणम श्री की जय शरणम एक विनय है और भी सुनि दीन दयाल अविरति दुश्मन योग की लेची। लेती संभाल श्री प्रभु राम लाल जी की जय शरणम् श्री सद्गुरु जय शरणम् उससे प्रभु जी मुझे बचाना, विरक्ता का गुण योगी हो माया सब कुछ जन का खोवे मायावी का लगे न ध्यान मायावी को मिले न ज्ञान मायावि सदाक्षु माया जन हो माया शांति पावे मा भ्रांति मायावी चित आवे मायावी हो योग से दूर मायावी चित बसे गुरूर नहीं सकता वह कर संभा अभ्यास जो फसा माया के पास मेरी यही विनय भगवान माया से मम त्राण माया से मैं बच सकु ऐसा हो विराग सेवक केवल प्रभु चरणी अनुराग श्री प्रभु राम लाल जी की जय शरणम् श्री जी की जय शरणम् प्रभु चरणों में हो अनुराग जग ले जगसे ले न हो ममरा जग से लेश न हो ममराग पर द्रव्य को माटी मानो पर तेरी आखो माता जानू आत्मवत सब जगत को देखू योग साधन सम कुछ ना लेखू जीवन भर में रहू विराग और सदा गुरु चरणी अनुरा योग साधन हो मेरा काम प्रति स्वास में भजन हो राम ऐसा अवसर तब ही आए सेवक जब तब कर पाए इस सेवक को करो निहाल मेरी विनय यही जगपाल तेरे बिना न तब किर पा बिन न मिले किनारा तब कृपा बिन मिलत है योग मार्ग है नार सुनिए सेवक की विनय करिए इसे सनात श्री प्रभु रामलाल जी की जय शरणम श्री सद देव जी की जय शरण एक विनय मम और है सुनिए दीन दयाल ब्रह्म में मम चितना ना पड़े और बेहाल श्री प्रभु राम लाल जी की जय शरणम् श्री की जय शरणम भ्रांति योग में विघ्न महान दूर राखो इससे भगवान सतपथ में भी जावे डोल अडोल एक पग चाले फिर भर निश्चय कर पुनः चल पावे सिर ना रहे हमारी बुद्ध सूझे ना कोई मार्ग शूर विनय मेरी करिए स्वीकार जिम किम मेरा हो ऐसी स्थिति में दृढ़ता से चल पाऊ पात योग का मार्ग तुम बतलाया मैंने उसको है अपनाया प्रांति भय न कभी बिलेश श्रद्धा भय परिपक् हमेश मेरी विनय बारम्बार करिए कृपा कर, कर स्वीकार सेवक की पुकार है करे इसे स्वीकार भ्रांति आए न लेश मेरे सरकार श्री प्रभु रामलाल जी की जय शरणम श्री सत गुरुदेव जी की जय शरणम एक विनय है और भी करु चरणी अरदास दर्शन का प्रभु दान दो दास श्री प्रभु राम लाल जी की जय शरणम श्री की जय शरणम दर्शन में जो विघ्न अनेक दूर करो प्रभुवे प्रत्येक मेरा मन वही पचा वही पहुँच उसी भूमि पर ले कर जाओ जहां पर तेरा हो साक्षात दर्श करो नित्य सायम प्रात उसी भूमि पर सिर हो वास चेत में सिर स्थिर स्ति, हो विश्वास तेरा दर्शन सुख का मूल दूर करे वह चित का शूल बिन दर्शन हो जीवन ऐसा नीर बिना नीरद हो जैसा अथवा शून्य आकाश समान अंधकार से भरा जहान अथवा सरिता का तीर बूंद भी देखत जहानीर ध्यान ध्यानी दान दया कर पाए दया नि दया कर पाए दर्शन दे कर ध्यान बनाए दर्शन पाऊनाथ जी जीवन की एक साथ मेरा जीवन सफल हो तेरे चरण आराध श्री प्रभु राम लाल जी की जय शरणम श्री सद गुरुदेव जी की जय शरणम जिन जिंदगी बीत चली गुरुदेव मिली नहीं तव चरण किसे तेरे संग रह पाऊ एक पल भी मैं दूर न जाऊ चित मेरे में तेरा आवाज नेत्र मेरे हो तब आवाज वाक सदा ही तुझे पुकारे शीश टिके तव चरण सहारे हाथो का बस एक हो काम स्पर्श करे तव चरण ललाम मेरे पग पहुंचे तव धाम पैरों का बस यही हो काम बुद्धि त्यागे तर्क तर्क श्रद्धा में हो लेश न फर्क विनय सुनो भगवान मिले तुम्ही जब निकले मिलो तुम्ही जब निकले प्राण विनय यही है यह। यहि पुकार हो तुम्ही मम प्राणादार, मम विनय स्विकारिये दो दर्शन भगवान, तव दर्शन बिन जीव यह, बसे जी शमशान श्री प्रभु राम लाल जी की जय शरणम् श्री सद्गुरु जी की जय शरणम् वास करे समशान है गहे न सुख कालेश तड़प तड़प कर है जि कैसा सा कलेश श्री प्रभु राम लाल जी की जय शरणम् श्री जी की जय शरण तेरा दर्शन प्रभु मैं पा निज जीवन को सफल बनाव। सेवक सदा मन यहि मनावे प्रभु दर्शन को दिन पावे जो दर्शन बहु भक् न पाया और सबन के चित सुहाया उस दर्शन को मैं भी पा प्रतिक्षण चाह यही मन रामा ने जो दर्शन पाया रामरति जिसमें मन लाया जो था हरि देखा मन हर मुलखेखा अयोध्यावधूता नार दर्शन की कार ऋषि देवी जो दर्शन पाया वैदव का सभी दुख भुलाया विनय मेरि स्वना वह दर्शन दे करोना श्री प्रभु की जय शरण श्री सद्गुरु देव जि की जय शरण मंगल भवन मंगल हारी श्रीराम मूलख प्रभु जी जग सुखकारी जय श्री प्रभु